हेलो दोस्तों, तो आप सभी का स्वागत है हमारे शॉर्ट वीडियो में। तो ये बोलेरो रखी है जो कि हमारे जेसीबी का बकेट की जो प्लेट उखड़ गई थी एक साइड से, तो उसको वेल्डिंग करने के लिए हम यही वेल्डिंग मशीन लाए और कुछ लोग भी आए, तो ये सीधी हो रही है।